काम कर कर के हमारा बेटा इतना थक गया है। आईटी में जॉब करता है तो थक गया है बेचारा। अभी खराटे मार के सो रहा है। 3 लाख रुपए महीने का पैकेज है इसका। देख रहे हो कितना थक गया हमारा बच्चा। खराटे मार मार के सो रहा है। बहुत मेहनत करता है बच्चा हमारा। आईटी में हेड है। हाँ, नहीं तो